की आवाज है? मुझे बहुत डर लग रहा है चाची। डरो मत लीना, मैं आ रही हूँ। बस जल्दी बताओ, तुम्हें यहाँ किसने बंद किया? चाची वो पापा ने। ऐसे तो आज मैं बताती हूँ। पर चाची सुनो तो चाची। और ये लो, मैं जीत गया। लीना के पापा। अरे भागो नहीं, आज तो ये बहुत मार मारेगी। रुक जा शराबी बेवड़े, आज तो तुझे बहुत पीटूंगी। तू मुझे पकड़ नहीं सकती। कहाँ तक भागेगा बेवड़े? बता लीना को क्यों बंद किया था? चाची पहले पापा की बात तो सुनो। ये मुझे बाहर नहीं जाने दे रही थी, इसलिए इसे बंद किया। पापा आज मम्मी के पास चलेंगे ना? नहीं है तुम्हारी कोई मम्मी? तुम्हें शर्म नहीं आती एक बच्ची से ऐसे बोलते हुए? हाँ तो क्या करूँ, इसने मेरा दिमाग खराब कर दिया है। उसी वक्त लीना के चाचा अंदर आते हैं। लीना देखो, मैं आ गया। अरे आप आ गए? रुको मैं खाना बनाने जा रही हूँ। ओके ओके ठीक है। देखकर नहीं बैठा जाता क्या, या पूरे दिन बस खोए हुए रहते हो? हाँ देखो, मैं तुम्हारे लिए नया स्कूल बैग लाया हूँ। वाह ये तो मेरा फेवरेट प्रिंसेस वाला बैग है। ये लोग बिल्कुल पागल हैं। साला इसे भी अभी ही खत्म होना था। राजू भैया वो पीने का सामान दो ना। ओए चल निकल यहाँ से बेवड़े भिखारी, पहले पैसे लेकर आ। राजू को सबक सिखाना पड़ेगा। अरे लीना तुम यहाँ क्या कर रही हो? पापा मुझे बहुत तेज भूख लग रही है, मुझे खाना चाहिए अभी। जाओ चाची की चमची अपने चाचा चाची से मांगो खाना। चाचा पापा ने खाना देने से मना कर दिया है। लीना उदास मत हो बेटा, चलो चाची के पास चलते हैं, वो तुम्हारे लिए गरम खाना बनाकर रखी है। तभी चाची जल्दी जल्दी खाना बनाकर तैयार कर देती हैं। चाची आप दुनिया का सबसे प्यारी चाची हो। प्यारी चाची के लिए एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें और लीना को रेड दिल भेजें।